Hope you all are doing well. As we all know, imparting knowledge can have no barriers. If not in formal classrooms or concrete classrooms, the Melia family or the team Melia is always available for her students. And today, at this critical time, at this pandemic situation, Melia family is present for her students virtually. So stay home and learn from home. Today's video is for grade 3 subject English. The name of the chapter is Noi Saves a Whale, written by Benji Davis. This is a simple but a powerful story about a small little boy called Noi. If you're ready, we can begin. Children, so we will do the first chapter, Noi Saves a Whale. Now, Noi is a little boy, okay? And he lived with his father, where? On an island. What is an island? Island is a piece of land surrounded by water on all four sides. Okay, what is an island? Repeat with me. Island is a piece of cake? No, island is a piece of land with water on all four sides. So, Noi lived on an island with his father. Noi's house was very close to the sea, very near to the sea, okay? And you know, Noi's father, he was a fisherman, means machwara. Noi's father was a fisherman. Every day, Noi's father left early for a long day's work on his fishing boat. Rozana Noi ke papa machliyan pakadne jaate the fishing boat mein. Aur bahut der se ghar wapas aate the jab sham dhal jaati thi. When it became dark, only then his father returned. Poor Noi akela rehta tha ghar mein. He was left lonely, all alone, because father came home only after dark. One night, a great storm came around their house. Bahut tez tufaan aaya. In the morning, Noi went down to the beach to see what had been left behind by the storm. Subah daudte hi wo समुंदर किनारे गया देखने के लिए कि तूफान क्या क्या छोड़ के गया है. As he walked along the seashore, he spotted something in the distance. हाँ, what's that? वो क्या है? He asked himself. When he got closer, थोड़ा नज़दीक गया, Noi could not believe his eyes. Noi could not believe his eyes? What do you mean by that? Noi was very surprised to see something on the beach. Okay. Noi could not believe his eyes means Noi was very surprised. Noi bahut chauk gaya. Oh my, that's a baby whale. What was it? Why Noi could not believe his eyes? Why Noi was surprised? Because in front of him, there was a baby whale lying. He wondered he could do to help the whale. What he could do to help the whale? Noi jo tha, bahut hi dayalu bachcha tha. Usko sabki sahayata karna, sabki madad karna bahut pasand tha. Okay, so he was thinking how he could help the whale. Kyunki
उसे पता था कि व्हेल जो है पानी से बाहर ज़्यादा देर नहीं रह सकता है. व्हेल कुड नॉट सर्वाइव ऑन लैंड फॉर लॉन्ग. सो पुअर दिस बॉय नॉय वॉज वेरी वरीड. ही वॉज थिंकिंग एंड थिंकिंग. जस्ट देन नॉय रिमेंबर्ड समथिंग. वो तुरंत घर में गया. ही ब्रॉट वाटर इन अ बकेट. ओके, बकेट में पानी ले आया और व्हेल के ऊपर डाल दिया. पोर्ड इट ओवर द व्हेल. नॉ यू नो ही यूज्ड टू रीड बुक्स. आप पढ़ते हैं किताबें, कॉमिक्स पढ़ते हैं, कोई भी किताब. नॉय, लेकिन नॉय पढ़ा करता था. नॉय हैड वंस रेड. उन्होंने, नॉय ने कहीं पढ़ा था कि इफ अ व्हेल इज वॉश्ड अशोर वन शुड पोर कोल्ड वाटर ऑन इट. व्हाट डिड ही रीड इन द बुक? ही रेड दैट इफ अ व्हेल इज ब्रॉट ऑन टू द शोर बाय द वेव्स वन शुड पोर कोल्ड वाटर ऑन इट. ठंडा पानी देना चाहिए उसके ऊपर. सो ही ब्रॉट अ बकेट ऑफ वाटर एंड पोर्ड ओवर द बेबी व्हेल. देन ही थॉट ही शुड टेक द व्हेल होम. उसने सोचा इसे घर ले जाना चाहिए. एंड ही रैन होम अगेन एंड ब्रॉट बैक द पुल कार्ट. ओके, ही ब्रॉट द पुल कार्ट. दिस इज पुल कार्ट. अंडरस्टूड? दिस इज पुल कार्ट. ही ब्रॉट दिस फ्रॉम हिज होम एंड पुट द व्हेल इन द कार्ट. व्हेल को उस कार्ट में डाल दिया. Once he was home, he filled his bathtub with cold water and put the whale in it. वो घर गया और घर में जाके क्या किया? Bathtub में whale को डाल दिया. Okay? What is a bathtub? It is a place to take bath. So he took the whale to his home. And he filled his bathtub with cold water and put the whale in it. Now, he said, I hope I have done enough to save the baby whale. Okay. Noi did everything to make the whale feel at home. Okay. Noi tried his best so that the whale felt comfortable. Okay, the baby whale felt comfortable. So, he told the whale, now, once the whale was at home, he told stories about his life by the sea with his father. और वो उस whale को अपनी कहानियाँ सुनाने लगता है. अपने पापा के साथ वो रहता है, कैसे दिन गुजारता है. सारी कहानियाँ, सारी बातें वो वेल से शेयर करने लगा. ही टोल्ड द वेल स्टोरीज अबाउट हिज लाइफ बाय द सी विथ हिज फादर. और वो बहुत खुश होता था. नॉय बहुत खुश था बिकॉज ही थॉट दैट हिज न्यू फ्रेंड वॉज एन एक्सलेंट लिसनर. चुपचाप वो सुनता था तो बड़ा मज़ा आता था. ओके, सो आपको भी क्लास में चुपचाप सुनना है टीचर को. But when it became dark and the night drew in, Noi got worried. जब शाम ढल गई, Noi बहुत परेशान होने लगा. He got worried. क्यों भाई? Father will be very angry with me for bringing a whale inside the house. Okay? He thought that his father will scold him. Father will be angry. पापा गुस्सा करेंगे. When his father returned, Noi did not tell him anything at first.
ही केप्ट इट अ सीक्रेट, वो इसको सीक्रेट रखा, कुछ नहीं बोला. बट नॉय्स फादर ही सॉ द व्हेल, नॉय के पापा ने व्हेल को देख लिया. देन नॉय हैड टू टेल हिज फादर एवरीथिंग, बेचारा नॉय को पापा को सब कुछ बताना पड़ा. लेकिन पता है, अच्छा आप बताइए बच्चों, पापा क्या गुस्सा थे? नॉय को डांटा, नॉय को मारा? नहीं, फादर वॉज नॉट एंग्री. सो नॉय सेड, कैन वी प्लीज कीप द बेबी वेल फादर. नॉय ने पापा से कहा, पापा हम इसको रख सकते हैं? इट्स द ओनली फ्रेंड आई हैव नाउ, मेरा कोई दोस्त नहीं, ये वेल ही मेरा दोस्त है, मैं इसका बहुत ध्यान रखूंगा. तब पापा को लगा, आई हैव बीन सो बिजी, आई नेवर रियलाइज दैट यू आर सो लोनली. सेड नॉइस फादर सैडली. नॉइस फादर सेड ही इज वेरी सॉरी दैट ही कुड नॉट गिव टाइम टू नॉय. बट देन फादर सेड, वी मस्ट टेक इट बैक टू द सी, टू द प्लेस वेयर ही बिलोंग्स, बिकॉज द व्हेल मस्ट बी मिसिंग इट्स फैमिली. पापा ने कहा कि बेटा, ये बेबी व्हेल अपने मम्मी को, अपने पापा को मिस कर रहा होगा. अगर हम इसको यहाँ रख देंगे तो मम्मी पापा उसके परेशान होंगे, व्हेल जो है मिस करेगा अपने फैमिली को. ओके, सो वी मस्ट टेक इट बैक टू द सी. नॉय एंड हिज फादर पुट द व्हेल इन अ मोटर बोट एंड रोड आउट इन टू द डार्क सी. नॉय और उसके पापा मोटर बोट में व्हेल को रखा और समुंदर में डाल दिया उसको. नॉय न्यू इट वॉज द राइट थिंग टू डू, बट वॉज हार्ड फॉर हिम टू से गुड बाय. नॉय बहुत दुखी हो गया, बहुत दुखी, दुख से उसने बाय बाय किया, गुड बाय कहा व्हेल को. लेकिन फिर वो अपने दिल को बहला लिया, अपने आप को समझा दिया, क्योंकि यही सही था, है ना बच्चों? डू यू अग्री? नॉय ने अच्छा किया या बुरा किया? अच्छा किया ना? ओके, गुड. हाउएवर ही वॉज ग्लैड हिज फादर वॉज देयर विथ हिम. लेकिन एक बात की खुशी थी नॉय को, और वो क्या? कि उसके पापा अब उसके साथ थे. पापा अंडरस्टूड, हिज पापा अंडरस्टूड दैट नॉय वॉज ऑल अलोन. ही स्टार्टेड गिविंग हिम टाइम. नॉय ऑफन थॉट अबाउट द स्टॉर्म एंड द व्हेल एंड हाउ लॉन्ग, हाउ बिग इट वुड बिकम वन डे. वो बैठता बैठे सोचता था कि एक दिन ये व्हेल कितना बड़ा हो जाएगा. एंड ही होप दैट सून वन डे ही वुड सी हिज फ्रेंड अगेन. और ये नॉय जो है, नॉय वो सोचने लगा, ही होप्ड कि वन डे ही विल मीट द बेबी व्हेल. बट देन द बेबी व्हेल वुड हैव बिकम वेरी बिग एंड ही वुड सी हिज फ्रेंड अगेन. ओके, समझ में आया बच्चों? ओके, थैंक यू.